हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल डॉक्टर रविंद्र होम्योपैथी क्लिनिक में स्वागत है। अभी मैं आपको खांसी के बारे में बताने जा रहा हूँ। होम्योपैथी में बहुत ही अच्छे रिजल्ट हैं खांसी में। यदि बच्चों को खांसी हो रही है तो एकोनाट नाम से दवाई आती है, एकोनाट 30 यूज़ करें सुबह शाम बच्चों के लिए। और उसके बाद में यदि थोड़ा बहुत यदि खांसी रह जाती है तो स्पंजिया नाम से दवाई आती है, 30 की एक खुराक दे दें बच्चों में, काफ़ी अच्छा रिजल्ट होगा। यदि बुजुर्गों को खांसी है, साथ में सांस भारी होता है, सांस फूलता है, हार्ट की कोई प्रॉब्लम है, बीपी हाई है, तो आप स्पंजिया 200 यूज करें। एक खुराक देकर 3 दिन वेट करें। बच्चों की और बुजुर्गों की पुरानी खांसी में आपको लाभ मिलेगा। यदि माताओं बहनों को खांसी है तो आप विजल मिक्सचर नाम से सिरप आता है होम्योपैथी में, विजल का, वो यूज करें सुबह शाम 2 चम्मच। आप काफ़ी फायदा मिलेगा। और यदि केवल दिन में खांसी हो रही है, रात को खांसी नहीं होती है, तो आप नेट्रम्योर नाम से दवाई आती है, नेट्रम्योर 30 यूज़ करें। आपको निश्चित रूप से फ़ायदा मिलेगा। होम्योपैथी में बहुत ही अच्छे रिजल्ट हैं, लेकिन लक्षण सबसे इम्पोर्टेंट है। लक्षणों के आधार पर होम्योपैथिक मेडिसिन दी जाती है, लेकिन जो मैंने आपको इस वीडियो में मेडिसिन दिखाई है वो सबसे पहले यूज़ होती हैं और आपको अच्छा फ़ायदा मिलेगा। बार बार होम्योपैथिक मेडिसिन जल्दी जल्दी रिपीट नहीं करनी चाहिए। आप अपने लक्षणों को ध्यान में रखते हुए होम्योपैथिक मेडिसिन यूज़ करें, बहुत ही अच्छे रिजल्ट आपको मिलेंगे। बच्चों को यदि खांसी के साथ में वमन होता हो तो ड्रोसेरा नाम से एक मेडिसिन आती है, ड्रोसेरा 30 देकर आप अपनी पुरानी खांसी को अलविदा कह सकते हैं, बच्चों की खांसी को अलविदा कह सकते हैं। यदि आपको ये वीडियो लाभ दे रहा है तो आप इसको लाइक करें और सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।